हेलो गाइस, स्वागत है एक नए वीडियो में। आज वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने आईफोन को अपडेट कर दिए हैं iOS 17 में और आपको नोटिफिकेशन साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, तो आज मैं बताऊंगा कैसे आप इसको 100% कैसे सही कर सकते हैं, कैसे इस प्रॉब्लम से सॉल्व कर सकते हैं इस प्रॉब्लम को। तो वीडियो में आपको बने रहना है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ में वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। देखिए गाइज, होता क्या है कि जैसे आप नोटिफिकेशन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर अलग अलग आपको कैटेगरी की जो अलग अलग आपको यहाँ पर ऐप दिखाई पड़ते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि अलग अलग ऐप हैं। तो अलग अलग ऐप के अलग अलग नोटिफिकेशन होते हैं और साथ में कोई कोई एप्लीकेशन जो है उनके नोटिफिकेशन सेम होते हैं। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको अपने सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स जैसे जाते हैं उसके बाद स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद आपको नोटिफिकेशन पर टैप करना है। यहाँ पर सारे एप्लीकेशन आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। मान लो किसी एप्लीकेशन में, स्पेशली किसी एप्लीकेशन में आपको प्रॉब्लम आ रही है तो उस एप्लीकेशन को चूज कर लेना। मान लो यहाँ पर फेसबुक प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पर देख लेना आपको अलाउ नोटिफिकेशन अगर यहाँ पर डिसेबल है तो इसको इनेबल कर दीजिएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन दिखता है लॉक स्क्रीन का, और इसका मतलब ये होता है अगर आप यहाँ पर लॉक स्क्रीन पे अनटिक है तो इसको टिक कर दीजिएगा। जैसे टिक करेंगे तो मान लो आपका फ़ोन लॉक भी रहेगा तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, और मान लो ये अनटिक है तो अगर फ़ोन आपको लॉक रहेगा तो आपके नोटिफिकेशन पर नोटिफिकेशन जो है नहीं आएगा लॉक पर। तो इसको यहाँ पर टिक कर देना है, साथ में नीचे तरफ आना है। अब यहाँ पर फेसबुक नोटिफिकेशन सेटिंग के एक ऑप्शन दिखता है नीचे तरफ, इस पर आपको क्लिक करना है। और इस क्लिक करने के बाद यहाँ पर मान लो यहाँ पर पॉज होगा तो इसको जो है इनेबल जो है रहेगा, तो मान लो इसको डिसेबल कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मान लो कोई भी नोटिफिकेशन फेसबुक का आएगा, अगर यहाँ से बंद रहेगा तो वहाँ पे आपको इसका नोटिफिकेशन नहीं जाएगा। इस तरह से आप अपने नोटिफिकेशन साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। वीडियो से कुछ सीखने मिला है तो वीडियो को लाइक साथ में शेयर करना मत भूलिएगा।